स्टूडेंट, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्दी। नाउ टुडे वी विल बी स्टार्टिंग विद द नेक्स्ट चैप्टर ऑफ इंग्लिश ग्रामर, दैट इज नाउंस। यू हैव बीन स्टार्टिंग फ्रॉम क्लास वन एंड इन डिफरेंट वेज यू हैव बीन एक्सप्लेन्ड व्हाट इज नाउन। सो टुडे वी विल डिस्कस व्हाट इज नाउन इन डिटेल फॉर्म। फर्स्ट थिंग दैट कम इज व्हाट इज नाउन। व्हाट इज अ नाउन? You all know that a noun is a name of a person, place, animal or a thing or even an idea. Sangya, noun matlab sangya. Sangya kya hai? Kisi bhi vyakti, vastu, jati, sthan athwa bhav ke naam ko hum sangya kehte hain. For example, India is my country. India, it is a noun. It's a proper noun. And country, it is also noun. It is a common noun. Examples, teachers, mother, school, Jaipur, mall, lamp, book, desk, love, courage, freedom. These all are nouns. Teacher, you're talking about a person, so it's a noun. School, you're talking about a place, it's a noun. Lamp, you're talking about a thing, that's a noun. And love, courage or freedom, you're talking about some idea or your feelings, that is a noun. The noun kya hai? Noun is the name of a person, place, animal or a thing and even an idea. Now the next thing comes is types of noun. Now there are different types of noun. One is proper noun, other is common noun, the third one is abstract noun, concrete noun and material noun, and then the collective noun. We'll now discuss each and every type of noun in detail. Now the first type of noun is proper noun. What is a proper noun? Proper noun is a name of a particular person, place, thing or idea and it begins with a capital letter. For example, our Prime Minister is Narendra Modi. So Narendra N and Modi M, it is written in capital. You are living in India. India, it is a name of a place. So we write India I in capital. Now you're talking about a movie, Tanaji. So T, it is also a proper noun and we write it in capital. We are following Hinduism. H, it's an idea and we write it in capital. Now you can write your own examples. For example, what's your name? Your name is Dash. My name is Manisha. So when I'm writing Manisha, I'll write M in capital. Now the next type of noun is common noun. पहला हमने पढ़ा proper noun. Second, common noun. Common noun क्या होता है? Noun that is given, a name that is given to a group of persons, place, things and idea and is generally not capitalized. आप किसी भी एक समूह के बारे में जब बात करते हो और उसके लिए एक particular नाम दे देते हो, जैसे एक आपने trees की बात करी तो वो ट्री कॉमन नाउन हो गया। आप किसी रिवर के बारे में बात कर रहे हो तो रिवर कॉमन नाउन हो गया। फॉर एग्जाम्पल, व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट नरेंद्र मोदी, सो हु इज मिस्टर नरेंद्र मोदी? ही इज अ प्राइम मिनिस्टर, सो प्राइम मिनिस्टर बिकम्स अ कॉमन नाउन। इंडिया इज माय कंट्री, व्हाट यू आर टॉकिंग अबाउट? यू आर टॉकिंग अबाउट अ कंट्री, कंट्री अगेन इट्स अ कॉमन नाउन। नाउ यू टॉक्ड अबाउट तानाजी, इट वॉज अ मूवी, मूवी इज अ कॉमन नाउन। And we are following Hinduism. So Hinduism is a religion, you are talking about an idea. So it is a common noun. Now you can give any example of your own. We are students. Student, common. Now we'll be talking about the next noun, type of noun. The next type of noun is concrete noun. Now what is a concrete noun? Concrete noun is a name of a person, place or thing that can be perceived by one or more senses. ऐसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु का नाम है जिसे एक या एक से ज्यादा senses में हम express कर सके। Photographs, आपकी बहुत सारी अलग अलग photos होती हैं, लेकिन हर photo का अलग अलग व्यक्तियों के लिए अलग अलग अर्थ निकलता है। Music, music आप अलग अलग प्राणी अलग अलग तरह के music सुनते हैं। किसी को सॉफ्ट म्यूजिक पसंद होता है, किसी को फास्ट म्यूजिक या पॉप म्यूजिक पसंद होता है। नाउ सैंड,
एंड आगरा मॉन्यूमेंट। जब आप उस चीज को विजिट करने जाते हैं तो वो एक फिक्स्ड प्लेस है, लेकिन हर एक प्राणी के लिए उसके अलग अलग फीलिंग्स या उसके सेंसेस हो सकते हैं। नाउ यू विल राइट एन एग्जांपल ऑफ योर ओन, यू कैन फिट एन एग्जांपल ऑफ योर ओन। नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट टाइप ऑफ द नाउन एंड दैट इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन। नाउ एब्स्ट्रैक्ट नाउन में जो हमारी भावनाएं होती हैं, जो फीलिंग्स होती हैं, उन्हें हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में मानते हैं। एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स आर द नेम्स ऑफ आइडिया, फीलिंग, क्वालिटी और कैरेक्टरिस्टिक्स। आप किस क्वालिटी की बात कर रहे हैं, किस स्किल की बात कर रहे हैं, किस फीलिंग की बात कर रहे हैं, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होती है। लव, फन, विजडम, हिंदुइज्म, ये सारे एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स है। एलिफेंट हैज ग्रेट स्ट्रेंथ, तो स्ट्रेंथ उसकी क्वालिटी बता रहा है और स्ट्रेंथ हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ नाउन इज कलेक्टिव नाउन। जब हम एक पूरे ग्रुप को एक नाम दे देते हैं, यू स्टडी इन अ क्लास, तो क्लास आपका कलेक्टिव नाउन हो गया। कलेक्टिव नाउन इज अ वर्ड दैट नेम्स अ ग्रुप, जो एक पूरे समूह को नाम दे, एक पूरे ग्रुप को नाम दे, वो कलेक्टिव नाउन होता है। फैकल्टी, कमिटी, एलुमनी, टीम, ये सारे ग्रुप ऑफ नाउन्स है। अ शोल ऑफ फिश, तो शोल एक कलेक्टिव नाउन हो गया। अ बंच ऑफ फ्लावर्स, बंच एक कलेक्टिव नाउन। नाउ द नेक्स्ट नाउन दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, इट इज कंपाउंड नाउन। जनरली हम कुछ वर्ड्स होते हैं जिन दो शब्दों को जोड़कर हम एक नया शब्द बनाते हैं। व्हेन वी ऐड टू और मोर देन टू वर्ड्स एंड फॉर्म अ न्यू वर्ड, इट बिकम्स अ कंपाउंड। कंपाउंड नाउन्स आर फाउंड बाय जॉइनिंग टू सिंपल नाउन्स टुगेदर। आइस प्लस लैंड, आइसलैंड। ब्रदर प्लस इन प्लस लॉ, ब्रदर इन लॉ। ग्रास प्लस हॉपर, ग्रास हॉपर। Now you can add more examples. For example, friend. Sorry, not friend. You can take another example, that is human plus being, human being. And sister plus in plus law, sister-in-law. There are another example, table plus lamp, table lamp. So there are many compound nouns that are formed by adding two simple or more than two words, nouns, and it becomes a compound noun. Now, when you can take some more examples of a compound noun, when we are talking about compound noun, we find more than compound nouns: seafood, filmmaker, video cassette, footsteps, grasshopper, Iceland, daydream, Passover. These all words have been formed by two words, but they are written in single form. Suppose sea plus food, it is seafood, it is written together. But there are some compound nouns that are written separately. Compact desk, House of Representatives, police officer, John F. Kennedy, or the call of the wild. Now in compact disc, compact is one word and disc is another word. We are adding these two words, we are forming a compound noun and we are writing it in separate words. Now the third type of compound noun, it is hyphenated word. जब हम दो शब्दों के बीच में एक छोटा सा डैश लगाते थे, छोटा डैश हाइफन होता है, वो हाइफनेटेड वर्ड्स बन जाते हैं। सेल्फ एस्टीम, फंड रेजर, जो फंड इकट्ठा कर रहा है वो फंड रेजर। सिस्टर इन लॉ, 14 ईयर ओल्ड, ग्रैंड पेरेंट्स। ऐसे बहुत सारे शब्द होते हैं जिनके बीच में हम एक छोटा सा डैश लगा देते हैं और वो छोटा डैश हाइफनेटेड वर्ड के रूप में प्रेजेंट करता है कंपाउंड। Now the next type of noun is the material noun. Now material से ही आपको समझ में आ जाता है कि किस वस्तु की बनी है वो चीज। Material noun is a noun which can be measured or weighted but cannot be counted. It is a substance, an ingredient or a material that we can touch and see, and it is used to make other things as well as. Or material nouns are names of material out of which things are made. सिंपल लैंग्वेज में मटेरियल नाउन वो नाउन है
जो कि आपको बताए पर्टिकुलर चीज किस वस्तु से बनी है. फॉर एग्जाम्पल, अ ग्लास टेबल. टेबल एक चीज एक है, पर किस चीज की बनी हुई है? ग्लास की. तो ग्लास इज अ मटेरियल नाउन. आयरन रॉड. रॉड एक चीज है, लेकिन किस चीज की रॉड है? वो आयरन की, लोहे की रॉड है. तो आयरन इज मटेरियल नाउन. गोल्ड बैंगल. बैंगल चूड़ी है, एक चीज है, लेकिन किस चीज की बनी है वो बैंगल? इट इज मेड ऑफ गोल्ड. सम एग्जांपल्स ऑफ मटेरियल नाउन्स आर गोल्ड, वाटर, आयरन, राइस एक्सेट्रा. नाउ दीज थिंग्स कैन नॉट बी काउंटेड. इन चीजों को हम गिन नहीं सकते हैं, लेकिन हम मेजर कर सकते हैं. गोल्ड कितना है, आप ये काउंट नहीं कर सकते हो कितना गोल्ड है, बट कितने ग्राम गोल्ड है, कितना केजी गोल्ड है, ये आप नाप सकते हो. वाटर, पानी को हम कभी भी नाप नहीं सकते हैं, लेकिन हम उसे तोल सकते हैं, उसे काउंट नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते, हम उसे तोल सकते हैं. ऑल्सो वी मेक ज्वेलरी आउट ऑफ गोल्ड एंड पॉट्स फ्रॉम आयरन. सेकेंड, जो डेफिनेशन हमारी दी हुई है कि मटीरियल नाउन इज अ सब्सटेंस एंड इंग्रेडिएंट और अ मटीरियल दैट वी कैन टच एंड सी एंड इट इज यूज्ड टू मेक अदर थिंग. एक वस्तु से बनी हुई चीज है जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, और वो किसी दूसरी चीज को बना रही है. गोल्ड बैंगल, तो गोल्ड की है बैंगल. जो चूड़ी बनी हुई है वो किस चीज की बनी हुई है? गोल्ड. सम मोर एग्जांपल्स ऑफ मटेरियल नाउन्स वी कैन फाउंड दैट आर, नेचर में हमें वाटर मिलता है, एयर मिलती है, सिल्वर, गोल्ड, सनलाइट, ये सब नेचुरल एलिमेंट्स है. एनिमल्स से हमें क्या चीजें मिल रही हैं? एग्स मिल रहे हैं, मीट मिल रही है, हनी, मिल्क एंड वूल मिल रहा है. नाउ प्लांट्स. प्लांट्स भी एक चीज है, लेकिन प्लांट्स हमें क्या प्रोवाइड कर रहे हैं? कॉटन, फूड, ऑयल, कॉफी, परफ्यूम एंड मेनी अदर थिंग्स. नाउ मैन मेड थिंग्स, इंसान बहुत सारी चीजें बनाता है, जैसे एसिड, एल्कोहल, सीमेंट, बटर, क्लॉथ, बुक्स, टेबल्स, ये सारी चीजें अगेन मैन मेड मटीरियल. What we have read up till now was, first we have read about common noun. What is a common noun? Common noun is a general name for a person, place, thing or an idea. एक particular group के लिए generally जो हम नाम बोल देते हैं, आप बहुत सारे boys and girls एक class में पढ़ते हो, तो आप क्या हो? Boys and girls नहीं बोलते, हम क्या बोलते हैं? Students. तो आप common noun हो. Proper noun, आपका particular name जो है, name of a particular place, person or a thing, वो proper noun. Proper noun always begins with capital letter and common nouns begin with capital letter only when they are in beginning of the sentence. Proper noun sentence में कहीं भी हो, बीच में हो, end में हो, कहीं पे भी आ रहा हो, उसे हम हमेशा capital letters में लिखते हैं. लेकिन common noun तभी capital letter में start होता है जब वो sentence के starting का first letter हो. Then we have read about concrete noun. Concrete noun names a person, place or a thing that can be perceived by one or more senses, जिसे हम हमारे साइट, हियरिंग, टच, स्मेल और टेस्ट जो फाइव सेंसेस हैं उनसे महसूस कर सकें, वो कॉन्क्रीट नाउन है. एंड द नेक्स्ट वॉज दी एब्स्ट्रैक्ट नाउन. एब्स्ट्रैक्ट नाउन इज अ नेम ऑफ एन आइडिया, फीलिंग, क्वालिटी और अ कैरेक्टरिस्टिक्स. देन वी हैव ऑल्सो लर्नड अबाउट मटीरियल नाउन, जो वस्तुओं से बनी हुई हैं. गोल्ड बैंगल. सेकेंड एंड द लास्ट थिंग दैट वी रेड वॉज कलेक्टिव नाउन. ग्रुप के लिए जो हम नाम देते हैं वो कलेक्टिव नाउन कहलाता है. एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन, जो कि हमारे आइडियाज, फीलिंग्स, हमारी भावनाओं को एक्सप्रेस करे, वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है. नाउ देयर इज एन पर्टिकुलर एक्सरसाइज आई एम गिविंग यू. अंडरलाइन ऑल नाउन्स इन द सेंटेंसेस. व्हेन अ वोल्केनो इरप्टेड इन सुंडा स्ट्रेट ऑफ इंडोनेशिया द होल वर्ल्ड फेल्ट द इफेक्ट्स. जब आप इस साधारण से सेंटेंस को पढ़ते हैं तो आपको क्या क्या नाउन्स दिखते हैं? वोल्केनो, सुंडा स्ट्रेट, इंडोनेशिया, वर्ल्ड, ये सारे नाउन्स है. जस्ट कीप ऑन मार्किंग देम. इन द नेक्स्ट यू कैन चेक वेदर यू हैव मार्क्ड करेक्ट और नॉट. द नॉइस फ्रॉम इरप्शन ऑफ क्रकोटुआ कुड बी हर्ड एट ग्रेट डिस्टेंस. जो क्रकोटुआ इरप्ट हुआ था उसका आवाज बहुत दूर तक सुनाई दिया था. तो क्रकोटुआ हमारा नाउन हो गया. और क्या नाउन है? चेक करो इसमें. द फोर्स ऑफ ब्लास्ट could be felt as far away as Hawaii. And the fourth sentence is, a cloud of ash circled the globe and created spectacular sunsets. इसमें भी काफी सारे nouns हैं.
चेक करो कि आपको वाकई में नाउन्स आए हैं या नहीं है. इन नेक्स्ट वीक आई शो यू वेदर यू हैव फाउंड द करेक्ट और नॉट. नाउ वी हैड रेड द एक्सरसाइजेस इन द प्रीवियस एक्टिविटी. यू हैड सम सेंटेंसेस एंड यू हैड टू मार्क द आंसर्स. When a volcano erupted in Sunda Strait of Indonesia, the whole world felt the effects. Now, volcano, common noun ho gaya. Sunda Strait, Indonesia, aapka proper noun ho gaya. World, again common noun. And effects, aapki feeling ya abstract noun. The noise from the eruption of Krakatoa could be heard at great distance. Now, noise, eruption, Krakatoa, and distance. The next sentence was, the force of the blast could be felt as far as away as Hawaii. Force, blast and Hawaii. And the last sentence, a cloud of ash circled the globe and created spectacular sunsets. Cloud, ash, globe and sunsets. Now up till now we have read different types of nouns. The first type of noun was proper noun. Second, common noun. Third, abstract noun. Fourth, collective noun. Fifth, concrete noun. Sixth, your material noun. And seventh, your compound noun. Now there is one exercise given on page number 17. Pick out the nouns in following sentences that tell the kinds of each. It's a practice so that I can know or you can know whether you have learned the chapter properly. Now that's all for today. In the next video, we'll conclude the remaining part of the chapter.